रूमी का जुमला है बड़ा अच्छा कि अगर तुम्हारा इल्म तुम्हारे रवैये में बेहतरी नहीं ला सका तो ला इल्म और जाहिल तुमसे बेहतर हैं। तो आपकी दीनदारी से आपका इखलाक अच्छा नहीं हुआ, जो एंड प्रोडक्ट है। आपकी तहज्जुदों से आपके रवैये में नरमी कोई नहीं आई। आपके सजदों से और माथे के महराब से आप में दूसरे को अकोमोडेट करना, बर्दाश्त करना नहीं आया। आप दूसरे के लिए गुंजाइश निकालने को तैयार ही नहीं है। आप उसको अपनी जन्नत में शामिल करने के लिए तैयार ही नहीं है। आप उसको बिल्कुल ठीक देखना चाहते हैं और अपना आपके पास कहीं ना कहीं छुपा हुआ एक तकब्बुर है कि मैं ठीक हो चुका हूँ। ये सरासर गुमराही है, माफ़ी के साथ।